Hope dear students that you are fine. So welcome to my channel online chemistry classes. So on your demand I have prepared guest paper for you. So before showing you the guest paper, don't forget to subscribe the channel and press the bell icon for upcoming notifications. So let's start. So this is your question number first, that's what are the colligative properties. Discuss elevation in boiling point and depression in freezing point and how these colligative properties are used to estimate molecular mass of solute. These are very important. Next is you have to derive integrated Rietlaw equation for first or zero order reaction. Yahan pe aap ye bhi yaad rakhenge ki yahan pe unit of rate constant pucha jata hai for zero, first or second order, wo bhi aapko aana chahiye. Or half-life period for zero and first order reaction. Next is differentiate between order and molecularity of a reaction. Ye bhi bahut hi important hai. Next is the Raoult's law, and you have to explain it in case of volatile solute and non-volatile solute. Next is what are primary and secondary cells. Explain working and structure of dry cell and lead storage battery. So next is the Nernst equation and its application. And the Colruyt's law and its application to calculate the molar conductivity for weak electrolyte, right? And the equilibrium constant and the degree of dissociation. That's very important in Colruyt's law. So next is the interhalogen compounds. Both these are important. Its classification, preparation or khaskar structure of CLF3 and CLF5 and IF7. That's iodine hepta. Fluoride, electronic configuration of transition metals, it's very also important, chromium and copper particularly. Allotropes kya hote hain and the allotropic forms of sulfur and phosphorus, ye bhi important rahenge. Next is the corrosion, factors which promote corrosion and also the various methods of prevention. Isme galvanization, tinning, ये आना चाहिए. नाइट्रिक एसिड प्रेपरेशन फ्रॉम ओस्टवाल्डस प्रोसेस एंड इट इज रिएक्शन विद मेटल्स लाइक जिंक एंड आयरन. नेक्स्ट इज द प्रेपरेशन ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड फ्रॉम कंटैक्ट प्रोसेस एंड एक्सप्लेन इट्स केमिकल प्रॉपर्टीज. बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसका फ्लो चार्ट डायग्राम पूछा जाता है. सिमिलरली नेक्स्ट इज द लेंथेनाइट कंट्रैक्शन, इट्स कॉज एंड कंसिक्वेंस एंड द प्रेपरेशन ऑफ पोटेशियम डाइक्रोमेट फ्रॉम क्रोमाइट ओर एंड इट्स ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टीज आर इंपॉर्टेंट. And similarly, preparation of potassium permanganate from pyrolusite ore. और इसकी भी आप oxidizing properties याद रखेंगे. और ये जो आपका D block, D and F block elements है, इसमें आप important properties वो भी याद रखेंगे जो transition metals show करते हैं. Like उनका oxidation state, ionization energy का variation, similarly interstitial compounds, कैटालिटिक प्रॉपर्टी, वो भी इसमें इम्पॉर्टेंट रहेंगे, उन पे भी आप ध्यान रखिएगा. सो नेक्स्ट इज़ द हाँ वाई ट्रांजिशन मेटल्स शो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट एंड फॉर्म कलर्ड कंपाउंड्स, ये भी इसी में आ जाएगा. सो ऑल्सो हियर यू हैव टू सम डेफिनेशंस आर आस्क्ड फ्रॉम दिस इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री लाइक कंडक्टेंस एंड इट्स यूनिट, कंडक्टिविटी इट्स यूनिट, मोलर कंडक्टिविटी इसका यूनिट एंड सेल कॉन्स्टेंट इसका यूनिट भी पूछा जाता है. तो ये आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ध्यान रखेंगे. नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है दैट इज़ द ऑक्सो एसिड ऑफ सल्फर एंड फास्फोरस एंड आल्सो हैलोजन्स. हैलोजन्स का उतना इम्पोर्टेंट नहीं है पर सल्फर और फास्फोरस ज़रूर पढ़ के जाना, इनकी स्ट्रक्चर पूछी जाती है. नेक्स्ट इज़ द लिगेंड्स एंड देयर टाइप्स, इसमें सभी मोनोडेंटेट से अप टू पॉलीडेंटेट एंड एम्बीडेंटेट लिगेंड एंड आइसोमराइजेशन इन coordination compounds, it is important, है ना. इसके types like structural isomerism, space isomerism, like we are having the optical isomerism and cistrons isomerism. और ये कुछ terms है जो एक mark question पूछे जाते हैं, like coordination number, roasting, calcination, smelting, half life period, molarity, molality, right, concentration terms in general, electrophoresis, zone refining है, जैसे froth flotation process है, leaching है, bessemerization है ना, कॉपर कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, पेप्टाइड बॉन्ड, एक्टिवेशन एनर्जी और गोल्ड नंबर, एनीलिंग, आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट एंड आल्सो यू शुड नो द हाउ टू कैलकुलेट नंबर ऑफ एटम्स इन यूनिट सेल्स फॉर सिंपल फेस सेंटर्ड एंड बॉडी सेंटर्ड,
यूनिट सेल्स। नेक्स्ट इसमें आप पॉइंट डिफेक्ट्स एंड देयर टाइप्स है ना, पर्टिकुलरली शॉर्ट कैन फ्रिंकल डिफेक्ट पूछा जाता है। और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में आप वर्नर्स थ्योरी एंड वीबीटी, वीबीटी से आपको आना चाहिए एक्सप्लेन करना स्ट्रक्चर ऑफ द कम्प्लेक्सेस, और वर्नर्स थ्योरी की पास्टुलेट्स ये भी इम्पॉर्टेंट रहेंगे। सो नाउ लेट्स सी द बी पेपर, दैट इज़ द ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। नंबर फर्स्ट इज़ द कार्बोक्सिलिक एसिड्स, देयर एसिडिक नेचर एंड प्रेपरेशन। ये हर साल पूछा जाता है। मैकेनिज्म ऑफ SN1 SN2 रिएक्शन, इनको डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए। और यहाँ पे आप नेचर ऑफ CX बॉन्ड भी याद रखेंगे है ना, हेलो अल्केन हेलो एरीन में। और नेक्स्ट इज़ द मैकेनिज्म ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन टू कार्बोनाइल ग्रुप, इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड द नेक्स्ट इज़ द रिएक्शन ऑफ एसिटल्डिहाइड, दैट इज़ द फॉर्मल्डिहाइड एंड एसीटोन और एसीटोन विद किसके साथ, हाइड्रोसायनाइड ना हाइड्रोसायनिक एसिड के साथ, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड, ग्रिग्नॉर रिएजेंट, मिथाइल एमाइन, हाइड्राजीन एंड हाइड्रोक्सल एमाइन। सो नेक्स्ट आर दीज नेम रिएक्शंस, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इनमें बहुत सारे पूछे जाते हैं। जैसे अल्डोल कंडेंसेशन है ना, इसमें क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन भी आप याद रखेंगे। सिमिलरली कैनिजरोज रिएक्शन, इसमें भी क्रॉस कैनिजरो रिएक्शन, वोल्फ किशनर रिडक्शन, क्लेमेंसन रिडक्शन, कॉल्बी रिएक्शन, राइमर टाइमर रिएक्शन, फ्रिडल क्रॉफ्ट रिएक्शन, सिमिलरली कार्बाइल एमाइन रिएक्शन एंड वे आर हैविंग वर्ट्स रिएक्शन, विलियमसन सिंथेसिस एंड रोजन मेंडस रिडक्शन। सभी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसमें डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाएगा। सो नेक्स्ट इज़ द यूजेस एंड एनवायरमेंटल इफेक्ट्स ऑफ क्लोरोफॉर्म, फ्रियॉन्स एंड DDT। वट आर प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी अल्कोहल्स एंड हाउ दे आर आइडेंटिफाइड आर डिस्टिंग्विश्ड बाई ल्यूकॉस टेस्ट एंड विक्टर मियर्स टेस्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ आप याद रखेंगे प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी एमाइन्स क्या होते हैं और इनको हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हिंसबर्ग्स रिएजेंट और हिंसबर्ग्स टेस्ट इसको हम कहते हैं, जिसमें हिंसबर्ग रिएजेंट यूज़ किया जाता है। सिमिलरली हाउ टू डिफ्रेंशिएट बिटवीन RNA एंड DNA, वट आर विटामिन्स एंड देयर क्लासिफिकेशन, बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स, राइट। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो आप याद रखेंगे वो है कि इनके मोनोमर्स कौन से हैं, इन पॉलीमर्स के बैकलाइट है, नायलॉन 6 है, नायलॉन 6 है, नायलॉन 2, नायलॉन 6 है, नेचुरल रबर है, ये पूछा जाता है। सिमिलरली दीज डेफिनेशंस है ना, ट्रैंकलाइजर्स इनके एग्जाम्पल्स, एनाल्जेसिक्स, एंटीपायरेटिक्स, एंटीबायोटिक्स, सिमिलरली आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट्स इनके एग्जाम्पल, ये बहुत छोटे छोटे 1-2 मार्क क्वेश्चन हैं। सोप्स एंड डिटर्जेंट्स है ना इनके एग्जाम्पल, फिर डिटर्जेंट्स आर बेटर देन सोप्स, और फिर डिटर्जेंट की भी लिमिटेशन है जस्ट लाइक सोप्स, कार्बोहाइड्रेट एंड देयर क्लासिफिकेशन। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड विश यू ऑल द वेरी बेस्ट।